हेलो एवरीवन, आप सभी को मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं दिखाने वाली हूँ मेरे घर के आम गिरे हुए थे, जो कि हवा बहुत तेज़ आ रही थी, तो मैं निकल गई आम तोड़ने के लिए, यानी कि आम उठाने के लिए। तो साथ में तोड़ूंगी भी 2-3 आम, क्योंकि कच्चा आम की चटनी खाना तो मुझे तो बहुत ही अच्छा लगता है। आप लोगों को कैसा लगता है प्लीज़ कमेंट में बताइए। আমাৰ দাদিৰে বনাই দাদিৰে বনালে কিন্তু খালে খাওঁতে নহয় খালো অলপমান